राधा और कृष्ण के प्रेम के बारे में कौन नहीं जानता है। कहते हैं कि कृष्ण और राधा का विवाह नहीं हो पाया था, लेकिन दोनों में इतना प्रेम था कि आज भी दोनों का नाम एक साथ लिया जाता है। श्री कृष्ण का राधा के लिए प्रेम और राधा का श्री कृष्ण के लिए समर्पन देखते ही बनता था। शायद इसलिए अपने आपको सबसे बड़ा भक्त कहने वाले नारद मुनी को राधा से जलन होने लगी थी। ये बात श्री कृष्ण अच्छी तरह से जानते थे. एक दिन राधा के बारे में बात करने के लिए नारद मुनी श्री कृष्ण के पास आये. ये बात श्री कृष्ण को पता चल गई थी. जैसे ही नारद मुनी वहां पहुँचे तो श्री कृष्ण उन्हें देखकर अपना पकड़ कर बैट गए। नादर मुनी ने श्री कृष्ण से पूछा कि या हुआ प्रभु आप ऐसे अपने सिर को पकड़ कर क्यों बैटे हैं। श्री कृष्न ने कहा हे नारद मुणी मेरा सिर दर्द कर रहा है नारद मुणी ने पूछा प्रभू इसको दूर करने का उपाय क्या है तब श्री कृष्न ने कहा अगर मैं अपने सबसे बड़े भक्त का चरणामरिद पील लू은 तो इसे दूर किया जा सकता है तब नारद मुनी सोचने लगे कि सबसे बड़ा भक्त तो मैं हूँ लेकिन अगर मैं अपना चरनामृत दूनगा तो मुझे नरक जाने जितना पाप लगेगा मैं प्रभू को अपना चरनामृत नहीं दे सकता कुछ देर सोचने के बाद उनके मन में राधा का विचार आया और वे सोचने लगे कि लोग राधा को भी तो श्री कृष्ण का सबसे बड़ा भक्त मानते हैं इसलिए क्यों न उनके पास जाकर पूछा जाए ऐसा सोचकर वह राधा के पास गए और उन्हें सारी बात बता दी राधा ने जैसे ही सुना एक बरतन में अपने पैर धोकर चरनामृत नारद मुनी को देते हुए कहा ये मुनी राज मुझे नहीं पता कि मैं उनकी कितनी बड़ी भक्ती हूँ लेकिन मुझे ये पता है कि श्री कृष्ण को अपना चरनामृत देने से मुझे नरक में जाने जितना पाप लगेगा और मुझे नरक जितनी यातना सहन करनी पड़ेगी मुनी वह वह सब मैं सहन कर सकती हूँ लेकिन अपने स्वामी को पीड़ा में नहीं देख सकती ये चरनामृत ले जाकर आप उन्हें दे दे राधा की बात सुनकर नारद मुनी का सारा घमन चूर चूर हो गया और उनको पता चल गया कि राधा ही सबसे बड़ी भक्त है और श्री कृष्ण ने ये लीला मुझे समझाने के लिए ही रची थी जब नारद मुनी राधा के पास से वापस आ रहे थे तो उनके मुख से केवल राधा के नाम की ही धुन सुनाई दे रही थी जब वे श्री कृष्ण के पास पहुँचे तो देखा कि श्री कृष्ण उनको देखकर केवल मुस्कुराय जा रहे हैं और नारद मुनी ने भी सारी बात को समझ कर उन्हें प्रणाम करते हुए कहा राधे राधे